સુરત જિલ્લાના કડોદરા પાસે હલધરુ ગામ ખાતે આવેલ શિવસાગર સ્કૂલ ખાતે સ્કૂલના સ્થાપક સ્વર્ગીય શ્રીમતી વનિતાબેન પટેલની પાંચમી પુણ્યતિથિ નિમિત્તે સ્કૂલમાં અભિષેકનું ભવ્ય આયોજન રાખવામાં આવ્યું હતું સુરત જિલ્લાના કડોદરા પાસે હલધરુ ગામ ખાતે આવેલ શિવસાગર સ્કૂલ ખાતે સ્કૂલના સ્થાપક સ્વર્ગીય શ્રીમતી વનિતાબેન પટેલની પાંચમી પુણ્યતિથિ નિમિત્તે સ્કૂલના પટાંગણમાં મહારુદ્રાભિષેકનું આયોજન રાખવામાં આવ્યું હતું સ્કૂલમાં બમ્મમ ભોલેના નાથથી વાતાવરણ શિવમય બની ગયું હતું વહેલી સવારથી સ્કૂલના પટાંગણમાં પૂજા અર્ચના સાથે વિવિધ પ્રકારના હવન કરવામાં આવ્યા હતા શિવમય બનેલા શિવભક્તોએ જુદી જુદી રીતે ભોળાનાથની આરાધના કરી હતી તેમજ શિવસાગર સ્કૂલના મહારુદ્ર અભિષેકમાં શાળાના ટ્રસ્ટી આલોક પટેલ સાગર પટેલ તેમજ લંકા વિજય આશ્રમના મહંત શ્રી એક હજાર આઠ સીતારામદાસ બાપુ ગણેશ સમિતિના પ્રમુખ અનિલ બિસ્કીટવાલા તેમજ દીપકભાઈ શેઠ તેમજ મોટી સંખ્યામાં શિક્ષકો અને વિદ્યાર્થીઓ વાલીઓ સહભાગી થયા હતા અને તમામ મહેમાનોએ ઉપસ્થિત સાધુ સંતો પાસે આશીર્વાદ લીધા હતા અને આ જ રીતે છેલ્લા પાંચ વર્ષથી શિવસાગર સ્કૂલ ખાતે સ્કૂલના સ્થાપક સ્વર્ગીય શ્રીમતી વનિતાબેન પટેલની पुण्यतिथि निमित्ते महारुद्राभिषेक नु आयोजन कर आगना वर्षो में करता है मेरा नाम सागर आलोक कुमार पटेल शिव सागर इंग्लिश स्कूल हल्दर रोड करोदरा सूरत आज इस स्कूल में हमारे स्कूल के संस्थापक स्वर्गीय श्रीमती वनिता ए पटेल का पांचवें पुण्यतिथि के अवसर पर और सावन मास का महीने में आज हमारे स्कूल में रुद्राभिषेक का कार्यक्रम रखा गया इस कार्यक्रम में महामंडलेश्वर महान श्री गजान परम पूज्य श्री सी, सीताराम दास जी महाराज जो भारत साधु समाज के अध्यक्ष है साउथ गुजरात के और साथ ही साथ अनिल भाई बिस्किला जी जो गणेश उत्सव समिति के प्रमुख है दीपक सेठ उपस्थित रहे और सर लाखों की आ, हजारों की संख्या में सभी भक्तगण उपस्थित रहे हमारे विद्यार्थी उपस्थित रहे सभी ने रुद्राभिषेक पूजा का आनंद लिया सभी ने लिया है और इस कार्यक्रम हम पिछले पांच साल के वनीता बहनों के पुण्यतिथि के अवसर पर हम करते हैं और ऐसे करते रहेंगे धन्यवाद जय राम जय भारत आज वनीता बहन बहुत सुंदर देश के लिए जिन्होंने एक इतिहास रचा एक नारी होते हुए भी देश को शिक्षण के लिए और समाज के लिए एक अद्भुत काम किया नहीं आज समाज में अगर बच्ची पैदा होती डिक्री पैदा होती है तो मन उतर जाता है मन से बोलते तो जरूर है कि लक्ष्मी पैदा हुई है लेकिन सबकी च्वाइस यही रहता है कि लड़का पैदा हो तो कितनी खुशहाली होती है लेकिन वनिता बहन ने एक प्रगट करके बताया एक प्रत्यक्ष करके कि नारी कभी कमजोर नहीं होती है वह सशक्त होती है देश के लिए क्या इतिहास रख सकती है पहले भी आज गुजरात का इतिहास देखो अगर पहले कोई शेम थे तो आनंदी बहन पटेल थी है आज देश की प्रतिभा पाटिल एक नारी है वो भी राष्ट्रपति थी है, इसी तरह उस दिशा के अंदर देखते हुए एक संदेश है सबके लिए कि वनिता बहन आज पांच वर्ष हुआ है अपने बीच में नहीं है लेकिन आज भी लोग हम कितने बार बोलते हैं कि फूल खरता है तो इत्र छोड़ जाता है फूल खरता है तो इत्र छोड़ जाता है और मनुष्य मरता है तो चरित्र छोड़ जाता है आज पूरा चरित्र उनके एक पशु बनके एक एक के हृदय में वह महक रहा है उनकी सेवाएं उनकी जो एक आत्मीयता थी पूरी इच्छा और देश के लिए उसे हमेशा याद करेंगे उनके परिवार को साधुवाद देते हैं जय जै भारत जय श्याद